दरस रूहानियत जाहिर से बातन का सफर क्या है हम जाहिर की दुनिया में उलझे रहते हैं बाहर के भूल भलेया हम बाहर से फारक ही नहीं होते तो अंदर जाने का टाइम ही नहीं मिलता होता यह है कि इंसान की ज़िंदगी गुजर जाती है जाहिर की दुनिया में बातन की तरफ सिर्फ मौत लेकर जाती है इंसान को बातन की तरफ सिर्फ बेख्तियारी मौत लेकर जाती है जो आपके इख्तियार में नहीं है आएगी गर्दन दबोच देगी और बात ख़त्म फिर आपको तो ज़बरदस्ती बातन की तरफ जाना पड़ेगा और वहाँ सवाए नदामत पछतावा परेशानी की कुछ हासिल नहीं होगा और यह एक आमरीन बुजुर्गान दीन सूफिया असफिया अतकिया ये जो अहनल्ला हैं ये मियाँ के वारिस हैं। एक लाख चौबीस हजार पैगम्बर दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आखिर में नबी आखिर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ासी व्ल् ने ला नबी बादी, मैं आखिरी नबी हूँ मेरे बाद अब कोई नबी नहीं आना दुनिया में बस जितने आने थे आ गए अब किसी नबी के आने की ज़रूरत ही नहीं है जो भी काम था वो मैंने मुकम्मल कर दिया है और यही जो काम मैंने मुकम्मल किया है इसी मिशन इसी को इसी मिशन मोहम्मदिया को फैलाने के लिए और यह जो हैं वो आते रहेंगे कियामत तक अम्बिया की अब ज़रूरत नहीं है अगर होती तो फिर कोई और भी आ जाता फरमाया कि नहीं बस काफ़ी हो गए अब जितना कुछ अधूरा रह गया था जो रद्दोबदल होनी थी वो सारी कंप्लीट हो गया फरमाया और योम अकमल तो नगुम दी दीन मुकम्मल हो गया बस अब किसी चीज़ की इसमें चेंजिंग की ज़रूरत नहीं है तो जो हजूर के वारसिन हैं अलिया कर दीन सूफिया ये क्या करते हैं ये उन तलीमत को फैलाते हैं कि इंसान सिर्फ ज़ाहिर प्रस्त होकर न रह जाए सिर्फ़ जिसम का ग़ुला न बन जाए इंसान सिर्फ जिसम का नाम नहीं है जिसम और रूह ये दो चीज़ें हैं जो मिलकर इंसान बनता है दो चीज़ों का मरकब है तो इंसान की जिंदगी गुजरते रहती है ये सारे ज़ाहरी लवाजमात का जिसम के गिरद घूमती है ज़िंदगी खाना पीना ओढ़ना चोना कपड़े ज़ेबरा। ये सारा कुछ क्या है जिसम की जरूरतें हैं जिसम के तकाज़े हैं तो जिसम के तकाज़े जो हैं ये काफ़ी नहीं हैं जिसकी वजह से जिसम जो है ये सलामत है वो इसके अंदर इसकी रूह है ने फरमाया तो फिर मिन रू ही इलाही है पाक में मैंने भूख दी इंसान में अपनी रूह जब रूह निकल जाती है तो कहते हैं कि डेथ हो गई अब इसको ना उठाओ और मिट्टी में दबा दो ये जो लू का एक हॉल था अब ये खाली डब्बा है इसका क्या करना गाय रखो मट्टी में दबा कचरा नहीं आप घरों से निकाल देते आप सब्जी लेके आते हो चिलके सारे बाहर फेंक देते बादाम लाते हो तो आधा किलो जो है भाज फेंक देते गली में क्या मतलब वो जो उसका मगज है जिसको गिरी कहते हैं वो आपने हासिल करना मकसूल वो था वो आपने हासिल कर लिया और वो आपने जाया कर दिया तो जो जाया किया वो भी उसके साथ आया था तो तोल के अंदर जब पैसे आपने दिए पेमेंट की है तो वो तोल के अंदर आए हैं लेकिन आकर आधे आपने पार फेंक मतलब क्या आपका मकसद मगज तक पहुंचना है तो दीन का जो मगज है वो है तसवफ तस्वफ इस्लाम का वो शोबा है जो अंदर की सफाई करवाता है अंदर की चलाकियों की तरफ जो है बंदे को मतवर है इंसान जाहिर में नमाज पढ़ ले रोजे रख ले और हज कर ले उम्र कर ले दाढ़ी रख ले तो आप क्या समझते हैं कि वो जहनत में चला जाएगा ऐसे लाखों करोड़ों मुसलमान जहनम में सड़ रहे होंगे इस तरह के नमाजी हजी उम्र दाढ़ियों वाले अफज कुरान आलमी ये खेल जो है इसको समझना पड़ेगा और यहाँ होते लगाए तो उन्होंने फिर बताया कि अंदर की तब्दीली अगर ना हुई तो से ला, तो से कह भी दिया क्या हासिल निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं जब तक अंदर तब्दीली नहीं आती तो बाहर से तब्दीली पैदा करने से कुछ नहीं होगा जैसे हजरत बाबा बोले शफल है अर्गा गिटे मलमल तोमे तेरे मनो न गई पलीती लोगों के दिखलावर कारण भाई भाज बड़े मसीती तेरा दिल खंडावे मुंडे कुड़िया तू दिलो नमाज ना नीती दुनियादारा रब के नाल विचार सभी तू की अंदर की खबासतें हर वक्त इंसान के अंदर जो चल रही है खिचड़ी शैतान और नफ्स ये हमें अपना गुलाम बनाए हुए हैं